आज तो सुमन मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। मेरा चिकन बिरयानी तू खा गई, देखती हूँ तू कहाँ तक भाग के जाएगी। अरे टीना तो मेरे पीछे हाथ धोकर पड़ गई है। अरे टीना गुस्सा छोड़ो, क्या गुस्सा छोड़ो, आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। अरे वाह एक केकड़ा, अरे इसे पकड़ लेती हूँ। अरे देखो टीना मुझे एक केकड़ा मिल गया है, इसे बाल्टी में रख लेती हूँ। अरे वाह एक और केकड़ा मिल गया, केकड़ा तो बहुत ही सुंदर है, इसे भी अपने बाल्टी में रख लेती हूँ। एक और केकड़ा, आज तो माला माल हो जाऊंगी। टीना देखो केकड़ा। सुमन मैं तुम्हें माफ कर दी, जल्दी जल्दी केकड़ा पकड़ो, आज मिल बांट कर खाएंगे। अरे वाह एक और केकड़ा, मजा आ जाएगा आज तो। अरे वाह इससे भी बड़ा केकड़ा, अरे बाप रे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में अपना नाम लिख देना।